Good morning, student. Our last lecture, we will complete our half portion, 8th chapter. Today, we will continue our 8th chapter, snail. आपको एक activity करनी है यहाँ पे. Observe a snail in your garden or in field. आपको snail को observe करना है. और have you seen the rounded structure it carries on its back? आपने देखा होगा ये rounded structure होगा उसकी back पे. This is called the shell and it is the outer skeleton of the snail. ये snail का outer एक shell होता है, यानी कि outer skeleton होता है, hard पिंजर होता है. But it's not made of bone. But वो bone से बना हुआ नहीं होता है. The shell is a single unit and does not help in moving from place to place. ये एक single unit cell होता है. But वो उसे help नहीं करता है one place से दूसरे place पे जाने के लिए. It has to be dragged along. वो उसे ट्रैक करने में हेल्प करता है. प्लेस द स्नेल ऑन अ ग्लास प्लेट एंड वॉच इट. आपको ग्लास की प्लेट पे रखना है स्नेल को और उसे वॉच करना है वो किसे मूविंग स्टार्ट करते हैं. केयरफुली लिफ्ट द ग्लास प्लेट अलोंग विद द स्नेल ओवर योर हेड. आपको पहले ग्लास प्लेट में रखना है, उसके बाद आपके हैंड में रखना है. ऑब्जर्व इट मूवमेंट फॉर बीनीथ अ थिक स्ट्रक्चर एंड द हेड ऑफ द स्नेल मे कम आउट ऑफ एन ओपनिंग इन The shell, the thick structure is its foot made of strong muscles. ये उसके fits होते हैं, जो thick structure है वो उसका foot होते हैं, वो इसके अंदर उसके strong muscles होते हैं. Now carefully tilt the glass plate the away motion of the foot can be seen. If the movement of a snail slow or fast as compared to an earthworm. क्या आप अर्थवॉर्म के साथ उसे स्लो उसकी स्पीड मूवमेंट स्लो है या फास्ट उसे कंपेयर कर सकते हो. Now next is cockroach. Cockroach walk and climb as well as fly in the air. Cockroach चल भी सकते हैं, climb भी कर सकते हैं और उड़ भी सकते हैं air में. They have three pairs of legs. उसके three pairs यानी six pairs होते हैं और three pairs leg के होते हैं. This help in walking. वो उसे help करते हैं walk करने में. The body is covered with a hard outer skeleton. और उसकी जो outer body होती है वो hard होती है, hard skeleton से बनी होती है. This outer skeleton is made of numbers of plates joined together and that permits movement. और जो outer zone होता है उसका वो plates से together एक दूसरे के साथ बनी होती है, जो numbers of plates joined होती है जो उसे help करता है movement करने में. There are two pairs of wings attached to the body behind head. उसके head के behind में दो pairs और four wings होते हैं, attached होते हैं उसके body के head के behind में. The cockroach have distinct muscles. Those near the legs move the legs for walking. और जो उसके muscles होते हैं legs के वो उसे move करने में walk करने में help करते हैं. The body muscles move the wings when the cockroach flies. Birds fly in the air and walk on the ground. उड़ते हैं air में और चलते हैं ground में. Some birds like ducks and swans also swim in water. ये ऐसे birds हैं जो तैर भी सकते हैं. The birds can fly because their bodies are well suited for flying. और उसकी जो birds होते हैं उसकी body ऐसी suitable होती है जो fly कर सके. Their bones are hollow and light. उसके जो bones होते हैं वो यानी कि hollow, उसके अंदर pores होते हैं और light होते हैं. The bones of the hind limbs are typical for walking and perching. The bony part of the four limbs are modified as wing. और उसके जो wings होते हैं, four bony parts होते हैं, जो four limbs वो modify होने के बाद wings हो बन जाते हैं. The shoulder bones are strong. The breast bones are modified to hold muscles of flight, which are used to move the wings up and down. और उसके जो breast शोल्डर के जो बोन्स होते हैं वो मॉडिफाइड हो जाते हैं, उसे अप एंड डाउन विंग्स को अप एंड डाउन करने के लिए हेल्प करते हैं. फिश, आपको एक पेपर बोट की पेपर बोट बनानी है. पुट इन वाटर एंड पुट इट विद वन नैरो एंड पॉइंटेड फॉरवर्ड. डिड यू इट गो इन टू द वॉटर इजिली. नाउ होल्ड द बोट साइडवेज एंड पुश इट इन टू द वॉटर फ्रॉम द ब्रॉड साइड.
आर यू एबल टू मेक द बोट मूव इन वॉटर वेन यू पुश इट फ्रॉम दिस साइड. Have you noticed that the shape of boat is so somewhat like a fish? जो boat का shape होता है वो fish जैसा ही होता है. The head and tail of the fish are smaller than the middle portion of the body. The body tapers at both ends. और उसकी जो body होती है head and tail वो थोड़े small होते हैं, यानी कि middle part होता है, middle portion होता है वो ज़्यादा बड़ा होता है. और उसके एक compare में जो tail and head का part होता है वो smaller होता है. The body tapers of both ends. This body shape is called streamline. और ऐसा जो fish जैसा shape होता है, जो head and tail small होते हैं बीच जो middle shape से कंपेयर में, उसे के कौन सा शेप कहते हैं, स्ट्रीम लाइन. द शेप इज सच दैट वाटर कैन फ्लो अराउंड इट इजिली एंड अलो द फिश टू मूव इन वाटर. और उसका जो शेप होता है वो इजिली उसे क्रॉस कर सके, उसके जो वाटर का फ्लो होता है उसे इजिली क्रॉस कर सके, इसलिए ऐसा उसका शेप होता है जो उसे मूव करने वाटर में मूव करने में हेल्प करता है. The skeleton of the fish is covered with strong muscle. और उसका जो skeleton होता है वो strong muscle से covered होता है. During swimming, muscles make the front part of the body curve to one side and the tail part swings toward the opposite side. जब वो swimming करते हैं तो उसका उसके जो muscles होते हैं front part के वो curve हो जाते हैं, जो उसे tail में और जो tail होती है वो swing करती है उसे opposite side में धक्का मारने में. द फिश फॉर्म अ कर्व देन क्विकली द बॉडी एंड टेल, जो वो ऐसा शेप बना लेती है जो उसे हेल्प करते है कर्व कर मूव वाटर में, वाटर के फ्लो में मूवमेंट करने के लिए. देन क्विकली द बॉडी एंड टेल कर्व टू द आउटर साइड. दिस मेक्स अ जर्क एंड पुशेस द बॉडी फॉरवर्ड. और ऐसा से पुसे जर्क और पुश करता है पीछे से फॉरवर्ड होने में. अ सीरीज ऑफ सच जर्क मेक द फिश स्विम अहेड. दिस इज हेल्प बाय द फिन्स ऑफ द टेल. और वो उसे हेल्प करते हैं फिन्स का, टेल होती है वो फिन्स करती है, उसे हेल्प करती है फिश को तैरने में. यहाँ पे शेप दिए हुए फिश के, जो मूवमेंट कैसे करती है फिश, पहले ऐसे ऐसे ऐसे. फिश ऑल्सो हैव आउटर other fins on their body which mainly help to keep the balance of the body and to keep directions while swimming. उसके जो दूसरे fins होते हैं वो उसे help करते हैं, mainly help करते हैं balance, body को balance करने के लिए और direction देने के लिए swimming के time. Did you ever notice that underwater dives wear fin like flipper on their feet to help them move easily in water? How do we snakes move? Snake कैसे move करते हैं? Snakes have a long backbone. उसकी long backbone होती है, वो long होती है. They have many thin muscles. और उसके अंदर thin muscles होते हैं many numbers में. They are connected to each other even through they are far from one another. और वो एक दूसरे से connected होते हैं. मसल्स ऑल्सो इंटरकनेक्टेड द बैकबोन रिब्स एंड स्किन. और उसकी जो बैकबोन होती है वो इंटरकनेक्टेड होती है मसल से, रिब्स और स्किन से. द स्नेक्स बॉडी कर्व्ड इनटू मेनी लूप्स. और उसकी जो स्नेक की बॉडी होती है वो कर्व्स होते हैं उसके अंदर, और लूप टाइप जैसे कर्व्स होते हैं, ये पूरी लूप होती है. ईच लूप्स ऑफ द स्नेक्स गिव इट अ फॉरवर्ड पुश बाय प्रेसिंग अगेंस्ट द ग्राउंड. और उसकी एक जो लूप होती है वो उसे हेल्प करती है फॉरवर्ड होने में, पुश करती है. सिंस इट लॉन्ग बॉडी मेक्स मेनी लूप्स एंड ईच लूप्स गिव्स इट दिस पुश, द स्नेक मूव्स फॉरवर्ड वेरी फास्ट एंड नॉट इन अ स्ट्रेट लाइन. और जो लूप्स होती हैं वो एक दूसरे से कनेक्टेड होती है, तो एक लूप्स वन बाय वन उसे फॉरवर्ड होने में हेल्प करती है. और ऐसे ही उसका शेप होता है, वो स्ट्रेट लाइन नहीं होता है, वो कर्व हो जाता है और उसे हेल्प स्नेक को मूव करने फॉरवर्ड होने में हेल्प मिलती है. वी हैव लर्न अबाउट द यूज ऑफ बोन्स एंड मसल्स फॉर द मूवमेंट्स ऑफ डिफरेंट एनिमल्स. हमने इस चैप्टर में हमारे डिफरेंट डिफरेंट एनिमल्स के बोन्स और मसल्स के मूवमेंट के बारे में लर्न किया. और
यहाँ पे हमारा एक चैप्टर कंप्लीट हुआ और आपको ये चैप्टर पूरी तरह से केयरफुली रीड कर लेना है और उसके बाद ही इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स लिखने। ओके स्टूडेंट, हियर आवर एट चैप्टर कंप्लीट। नाउ आवर नेक्स्ट न्यू चैप्टर वी विल स्टार्ट इन नेक्स्ट लेक्चर। थैंक यू। जॉइंट होती है जो उसे हेल्प करता है मूवमेंट करने में। देयर आर टू पेयर्स ऑफ विंग्स अटैच टू द बॉडी बिहाइंड हेड। उसके हेड के बिहाइंड में दो पेयर्स और फोर विंग्स होते हैं, अटैच होते हैं उसके बॉडी के हेड के बिहाइंड में। द कॉकरोच हैव डिस्टिंक्ट मसल्स दोज नियर द लेग्स मूव द लेग्स फॉर वॉकिंग। और जो उसके मसल्स होते हैं लेग्स के, वो उसे मूव करने में, वॉक करने में हेल्प करते हैं। द बॉडी मसल्स मूव द विंग्स व्हेन द कॉकरोच फ्लाइज। बर्ड्स फ्लाई इन द एयर एंड वॉक ऑन द ग्राउंड। उठते हैं एयर में और चलते हैं ग्राउंड में। सम बर्ड्स लाइक डक्स एंड स्वान्स ऑल्सो स्विम इन वॉटर। ये ऐसे बर्ड्स हैं जो तैर भी सकते हैं। द बर्ड्स कैन फ्लाई बिकॉज देयर बॉडीज आर वेल सुटेड फॉर फ्लाइंग। और उसकी जो बर्ड्स होते हैं उसकी बॉडी ऐसी सुटेबल होती है जो फ्लाई कर सके। देयर बोन्स आर हॉलो एंड लाइट। उसके जो बोन्स होते हैं वो यानी कि हॉलो, उसके अंदर पोर्स होते हैं और लाइट होते हैं। द बोन्स ऑफ द बिहाइंड लिम्स आर टिपिकल फॉर वॉकिंग एंड पर्चिंग। द बोनी पार्ट ऑफ द फोर लिम्स आर मॉडिफाइड एज विंग। और उसके जो विंग्स होते हैं, फोर बोनी पार्ट्स होते हैं जो फोर लिम्स, वो मॉडिफाई होने के बाद विंग्स हो बन जाते हैं। द शोल्डर बोन्स आर स्ट्रॉन्ग द ब्रेस्ट बोन्स आर मॉडिफाइड टू होल्ड मसल्स ऑफ फ्लाइट विच आर यूज टू मूव द विंग्स अप एंड डाउन। और उसके जो ब्रेस्ट शोल्डर के जो बोन्स होते हैं वो मॉडिफाइड हो जाते हैं, उसे अप एंड डाउन, विंग्स को अप एंड डाउन करने के लिए हेल्प करते हैं। फिश, आपको एक पेपर बोट की पेपर बोट बनानी है। पुट इन वॉटर एंड पुट इट विद वन नैरो एंड पॉइंटेड फॉरवर्ड। डिड यू इट गो इन टू द वॉटर इजिली। नाउ होल्ड द बोट साइडवेज एंड पुश इट इन टू द वॉटर फ्रॉम द ब्रॉड साइड। आर यू एबल टू मेक द बोट मूव इन वॉटर वेन यू पुश इट फ्रॉम दिस साइड। Have you noticed that the shape of boat is so somewhat like a fish? जो बोट का शेप होता है वो फिश जैसा ही होता है। द हेड एंड टेल ऑफ द फिश आर स्मॉलर देन द मिडल पोर्शन ऑफ द बॉडी। द बॉडी टेपर्स एट बोथ एंड्स। और उसकी जो बॉडी होती है हेड एंड टेल, वो थोड़े स्मॉल होते हैं, यानी कि मिडल पार्ट होता है, मिडल पोर्शन होता है वो ज्यादा बड़ा होता है। और उसके कंपेयर में जो टेल एंड हेड का पार्ट होता है वो स्मॉलर होता है। द बॉडी टेपर्स ऑफ बोथ एंड्स दिस बॉडी शेप इज कॉल्ड स्ट्रीमलाइन। और ऐसा जो फिश जैसा शेप होता है, जो हेड एंड टेल स्मॉल होते हैं बीच जो मिडल शेप से कंपेयर में, उसे कौन सा शेप कहते हैं, स्ट्रीमलाइन। द शेप इज सच दैट वॉटर कैन फ्लो अराउंड इट इजिली एंड अलो द फिश टू मूव इन वॉटर। और उसका जो शेप होता है वो इजिली उसे क्रॉस कर सके, उसका जो वॉटर का फ्लो होता है उसे इजिली क्रॉस कर सके, इसलिए ऐसा उसका शेप होता है जो उसे मूव करने, वॉटर में मूव करने में हेल्प करता है। द स्केलेटन ऑफ द फिश इज कवर्ड विथ स्ट्रॉन्ग मसल। और उसका जो स्केलेटन होता है वो स्ट्रॉन्ग मसल से कवर्ड होता है। ड्यूरिंग स्विमिंग मसल्स मेक द फ्रंट पार्ट ऑफ द बॉडी कर्व टू वन साइड एंड द टेल पार्ट स्विंग्स टूवर्ड द अपोजिट साइड। जब वो स्विमिंग करते हैं तो उसका उसके जो मसल्स होते हैं फ्रंट पार्ट के, वो कर्व हो जाते हैं, जो उसे टेल में, और जो टेल होती है वो स्विंग करती है उसे अपोजिट साइड में धक्का मारने में। द फिश फॉर्म अ कर्व देन क्विकली द बॉडी एंड टेल, जो वो ऐसा शेप बना लेती है जो उसे हेल्प करते है कर्व कर मूव वॉटर में, वॉटर के फ्लो में मूवमेंट करने के लिए। देन क्विकली द बॉडी एंड टेल कर्व टू द आउटर साइड। दिस मेक्स अ जर्क एंड पुशेस द बॉडी फॉरवर्ड। और ऐसा से उसे जर्क और पुश करता है पीछे से फॉरवर्ड होने में। अ सीरीज ऑफ सच जर्क्स मेक द फिश स्विम अहेड। दिस इज हेल्प बाय द फिन्स ऑफ द टेल। और वो उसे हेल्प करते हैं फिन्स का,
टेल होती है वो फिन्स करती है, उसे हेल्प करती है फिश को तैरने में। यहाँ पे शेप दिए हुए फिश के, जो मूवमेंट कैसे करती है फिश, पहले ऐसे ऐसे ऐसे। फिश ऑल्सो हैव आउटर अदर फिन्स ऑन देयर बॉडी विच मेनली हेल्प टू कीप द बैलेंस ऑफ द बॉडी एंड टू कीप डायरेक्शन व्हाइल स्विमिंग। उसके जो दूसरे फिन्स होते हैं वो उसे हेल्प करते हैं, मेनली हेल्प करते हैं बैलेंस, बॉडी को बैलेंस करने के लिए और डायरेक्शन देने के लिए स्विमिंग के टाइम। डिड यू एवर नोटिस दैट अंडर वाटर ड्राइव वेयर फिन लाइक फ्लिपर ऑन देयर फीट टू हेल्प देम मूव इजिली इन वाटर। हाउ डू वी स्नेक्स मूव, स्नेक कैसे मूव करते हैं। स्नेक्स हैव अ लॉन्ग बैकबोन, उसकी लॉन्ग बैकबोन होती है, वो लॉन्ग होती है। दे हैव मेनी थिंग्स मसल्स, और उसके अंदर थिन मसल्स होते हैं मेनी नंबर्स में। दे आर कनेक्टेड टू ईच अदर इवन थ्रू दे आर फेयर फ्रॉम वन अनदर, और वो एक दूसरे से कनेक्टेड होते हैं। मसल्स ऑल्सो इंटर कनेक्टेड द बैकबोन रिब्स एंड स्किन, और उसकी जो बैकबोन होती है वो इंटर कनेक्टेड होती है मसल से, रिब्स और स्किन से। द स्नेक्स बॉडी कर्व्ड इनटू मेनी लूप्स, और उसकी जो स्नेक की बॉडी होती है वो कर्व्स होते हैं उसके अंदर, और लूप टाइप जैसे कर्व्स होते हैं, ये पूरी लूप होती है। ईच लूप्स ऑफ द स्नेक्स गिव इट अ फॉरवर्ड पुश बाय प्रेसिंग अगेंस्ट द ग्राउंड, और उसकी एक जो लूप होती है वो उसे हेल्प करती है फॉरवर्ड होने में, पुश करती है। सिंस इट लॉन्ग बॉडी मेक्स मेनी लूप्स एंड ईच लूप्स गिव्स इट दिस पुश, द स्नेक मूव्स फॉरवर्ड वेरी फास्ट एंड नॉट इन अ स्ट्रेट लाइन। और जो लूप्स होती हैं वो एक दूसरे से कनेक्टेड होती है, तो एक लूप्स वन बाय वन उसे फॉरवर्ड होने में हेल्प करती है, और ऐसे ही उसका शेप होता है, वो स्ट्रेट लाइन नहीं होता है, वो कर्व हो जाता है, और उसे हेल्प स्नेक को मूव करने फॉरवर्ड होने में हेल्प मिलती है। वी हैव लर्न अबाउट द यूज ऑफ बोन्स एंड मसल्स फॉर द मूवमेंट्स ऑफ डिफरेंट एनिमल्स। हमने इस चैप्टर में हमारे डिफरेंट डिफरेंट एनिमल्स के बोन्स और मसल्स के मूवमेंट के बारे में लर्न किया, और यहाँ पे हमारा एक चैप्टर कंप्लीट हुआ। और आपको ये चैप्टर पूरी तरह से केयरफुली रीड कर लेना है, और उसके बाद ही इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स लिखने। ओके स्टूडेंट, हियर आवर एट चैप्टर कंप्लीट। नाउ आवर नेक्स्ट न्यू चैप्टर वी विल स्टार्ट इन नेक्स्ट लेक्चर। थैंक यू।